तूफान का मौसम है, तेज आती है। और आज आपके भाई यहाँ से छोड़ने लग गया था, मुश्किल से फिर किसी ने मुझे पैक किया। बहुत ही अच्छा मौसम है, ब्यूटीफुल वेदर है, जानवर बैक जा रही हैं, काफी अच्छा एक नजारा है, व्यू है, अच्छा व्यू है। और ये आपको सिर्फ ओपन एरिया हो जहाँ, वहाँ आपको नजर आएगा ओपन एरिया हो। और यहाँ काफी उड़ने के चांस होते हैं, जो मेरे साथ सीन बना है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आई एम सेफ एंड क्या बोल रहे हैं मुझे तो पता ही नहीं है। लेकिन मौसम काफी अच्छा है। आई शेयर लाइक करें आप भाई को, और लाइफ एंजॉय करें इस मौसम में। आंधी है, तेज आंधी में कौन एंजॉय करता है यार। मेरे सारे बाल ही मट्टी भर गए हैं, लेकिन उसमें भी लोग ही कोई मजा है, अपने ही मजा है। ठीक है हाँ।